if anyone want to say anything. How about treatment? How your treatment business? Okay. I'll just write down points so we'll touch upon that. I came for something else, but when I was told it's a memory loss, over.
And for senior citizens, that's an advantage. I just wrote down some of the points that they had doubts or concern on what they wanted out of this lecture. So do you have any specific point other than this? You think we have awareness, which is probably the knowledge you want to have. Also, we have treatment. They want to know about treatment. Treatment, right. That is the most important. Yeah. So probably if you want to add anything, I can. Otherwise, we can continue. Thank you. Please. Okay. So we will have about 45 minutes of lecture. And then we can have question and answer. So I will go with the flow and later I'm happy to take any questions. Bit about the organization. It's called Equine Healthy Aging. Here we mainly concentrate on severe memory loss, which is dementia or Alzheimer's most commonly. We are based in Bandra. We directly work with families to create care environment for a person who has dementia. Other than the family may kisi ko Alzheimer's dementia hai. तो फैमिली के साथ हम काम करते हैं उनको अच्छा केयर देने नियर लीलावती हॉस्पिटल आई ऑल्सो डू रिसर्च इन यूके विद यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थहैम्पटन एंड वी अगेन कॉन्सेंट्रेट ऑन द केयर ऑफ डिमेंशिया पेशेंट्स before I really get into the presentation, there are a few bits you were saying that what is natural aging? Will Alzheimer's happen to everyone or it will not? So some bits on that. So when we have our brain, right? So it is developing till the age of 20. In early 20s, you are getting better and better and better. And after that, there is a downfall. After that, you start losing cells. And actually, from the age of 25, everyone is losing memory cells. Everyone is losing memory. I am losing it. You are losing it. Someone who is 25 is losing it. So if you are going through a normal aging, like sir, you had that concern. If there is a natural aging, then obviously there is going to be a lower blood supply to your brain. Compared to when you were at the age of 20. So when you're 40, you have a lower blood supply to your brain, which means you experience decline in a lot of the functions that you do. So it could be sometimes remembering a specific word. Arey, wo usko kya bolte hai? Mujhe yaad nahi aa raha hai. Wo city ka naam kya hai? Haan, California. You know, something like that. You know, those small things. Sometimes it's bigger in the sense you have to work harder to plan something which agar aapko organize karna hai plan karna hai jo agar aap young the to fatak se koi bhi shaadi ka event ho fatak se organize kar sakte hai lekin jaise age badhta hai waise nahi hota hai aapko pata hoga narayan murthy infosys ke director he is in his late 60s aur unhone abhi jab phir se join kiya hai infosys to unhone apne bete ko bhi apne saath liya for the first time तो उनको मीडिया ने पूछा कि सर व्हाट इज द रीजन व्हाई यू हैव टेकन योर सन विद सो ही सेड हिज ओनली जॉब इज गोइंग टू बी मेक मी मोर इफेक्टिव नथिंग एल्स आई नो हाउ टू डू एवरीथिंग बट आई एम नॉट इफेक्टिव टू गिव मी अ बिग नंबर आई माइट टेक टू मोर मिनट्स टू अंडरस्टैंड व्हाट द नंबर इज अबाउट आई कैन डू इट बट आई टेक लॉन्गर टाइम सो माई सन विल हेल्प मी अंडरस्टैंड इट बेटर और मे बी ऑर्गेनाइजिंग प्लान दोज काइंड So some myths are totally fine, like forgetting your keys, forgetting your mobile phone. Sometimes even it is totally possible that you forget my name tomorrow. Mainly because most of us are meeting for the first time. It's not registering in your head. But you are very unlikely to forget your wife's name, which you shouldn't. Husband's name, bete ka naam, beti ka naam, right? So ye bhoolna agar ho raha, agar ye aap bhool rahe ho bahut frequently, then it should ring a bell. Then there is something scared, something you need to address very instantly. So like you are asking, what is okay and what is not. So it really depends what you are forgetting, right? If aapko kisi ne yaad dilane ke baad, jaise aapne agar mera naam aapko kisi ne thoda yaad dilaya ki Amrita tha, yahan Amrita hi tha. और आपने इतना पहचान या सच ओके लेकिन आपको बहुत हिंट्स देने के बाद बिल्कुल भी याद नहीं आ रहा कि आप ये लेक्चर में आए थे बिल्कुल ही भूल गए नेक्स्ट वीक में कि मैं किधर था उसको फिर प्रॉब्लम है सो इट डिपेंड्स व्हाट यू आर फॉरगेटिंग
How does one overcome that problem? How does one overcome that problem? Okay, yeah, we will get into that, definitely. We'll need to join them. Yeah, very good. So there is a famous quote by Galileo, famous scientist. I find how much old age lessens the vividness and speed of my thinking. As I struggle to understand quite a lot of things I discovered and proved when I was younger. So Galileo, around the age of 70 years of age, he actually wrote a letter to his daughter and he had mentioned, he said, I'm struggling even to understand that what I have discovered, what I have put. So now, when I put संशोधन करके बोला था वो उनको याद नहीं आता था गैलीलियो जैसा रख तो फिर हम क्या चीज बराबर पर जैसे उनका एज बढ़ते गया उनको भी प्रॉब्लम्स आ रही सो थोड़ी बहुत जैसे मैंने बोला प्रॉब्लम्स आऊंगी पर जैसे आप ये फोटो में देख सकते हो वो लेडी बोल रही है हाउ कैन आई फाइंड माय वे होम इफ आई डोंट नो वेयर आई एम अगर मुझे यहाँ से घर जाना है और मुझे याद ही नहीं आ रहा है कि हाँ मुझे बांद्रा वापस जाना है मैं कैसे जाऊँ तो कोई सीरियस प्रॉब्लम है अगर आप कोई नई जगह जा रहे हो शायद आप हेल्थ लाइब्रेरी एक ही बार आए थे इसके पहले और आपको कल फिर से आना है और आप अगर भूल गए गली का रास्ता फिर भी जरूर क्योंकि आप पहली बार आए ठीक है लेकिन भाई आप हर रोज जाते हो 10-15-20 ईयर से वो अगर आप भूल जाओ तो ये देन यू नीड टू गो टू द डॉक्टर यू नीड टू कम टॉक टू मी कि क्या प्रॉब्लम है यू नीड टू एड्रेस सीरियस प्रॉब्लम I know what I want to say, I just can't find the words. मतलब वो इतना भी नहीं बोल पा रहे कि मुझे भूख लगी है मुझे खाना चाहिए अगर ऐसे हो रहा है तो आपको उस प्रॉब्लम है इसका मतलब क्या है कि उनको वो अपने वर्ड्स सेंटेंसेस बना नहीं पा रहे कम्युनिकेशन उनका बहुत हैम्पर हो रहा है जिसकी वजह से वो ये नहीं बता अगर गुस्सा हो गए तो गुस्सा है ये नहीं बता सकते दुखी हो गए दुखी है ये नहीं बता सकते तो ऐसे में फिर से प्रॉब्लम होता है जैसे शायद आपने अपने आंटी के साथ देखा हो शायद बोल नहीं पा रही कि उनको क्या चाहिए हाँ एग्जैक्ट तो वो प्रॉब्लम ये है लास्ट वीक आई शाउटेड एट माय ग्रैंडसन एंड आई एम नॉट श्योर व्हाई मूड चेंजेस बहुत होते हैं जैसे सीवियर मेमोरी लॉस होता है सडनली कुछ नहीं हो रहा और कोई सामने आए गुस्सा हो जाओ या फिर सडनली रोने लगो कुछ याद आ जाए अरे मेरे आई मिस माई फादर आई एम जो ऐसे बोल रहे हैं वो 90 ईयर्स के हैं तो ऑफ कोर्स उनके फादर अभी नहीं है बट वो ऐसे बोल रहे हैं तो अगेन इट्स अ सीरियस कंसर्न यस्टरडे आई सॉ माय डॉटर बट आई कुडंट रिमेंबर हर लाइक आई सेड इफ यू फॉरगेट माय नेम इट इज ओके बट इफ यू आर फॉरगेटिंग नेम्स ऑफ योर लव्ड वंस यू नो देम वेरी वेल तो फिर प्रॉब्लम सो इन टर्म्स ऑफ मेमोरी लॉस अभी डेफिनेशन आ गया तो मेनली तीन मेमोरी लॉस हमने ओल्डर पीपल में देखा जो 65 प्लस है उनके लिए स्पेसिफिकली है तो एक तो है डिमेंशिया जिसमें अल्जाइमर उसका एक टाइप होता है दूसरा है डिप्रेशन या एंजाइटी ये एक्चुअली किसी को भी हो सकता है इसके लिए 65 प्लस होने की कोई ज़रूरत नहीं है मुझे भी आ सकता है आपको भी आ सकता है एनीथिंग वी थिंक इज नॉट गोइंग राइट जिसको नैराश्य आना बोलते हैं निराशा होना कि मेरे पास अभी इतना पैसे नहीं है मुझे ट्रीटमेंट करवाना है मेरी तरफ कोई देखता नहीं है मेरे बच्चे मुझे देखते हैं ये सब छोटी छोटी चीज़ें जैसे हमको डिप्रेशन में डाल देते हैं जिसका एक्सट्रीम केस होता है सुसाइड जो आजकल हम बहुत सारी केस उसके वजह से भी मेमोरी लॉस हो सकता है और तीसरा है डिलीरियम ये बहुत शॉर्ट टर्म रहता है मेनली आप अगर किसी बूढ़े आदमी को अगर हॉस्पिटल में एडमिट करते हो तब ये टाइप का मेमोरी लॉस बहुत बार देखा गया है कि हॉस्पिटल में उनको एडमिट किया है और वो सडनली बहुत कुछ भूल रहे हैं लेकिन घर आने के बाद ठीक हो जाते हैं तो इसको शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस होता है डिमेंशिया इज लॉन्ग टर्म क्योंकि ये प्रोग्रेसिव है अगर आज मुझे डिमेंशिया हुआ तो एक साल में वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा और उसको क्योर नहीं है किसी को डिमेंशिया अल्जाइमर्स हो गया तो उसको उसके साथ ही रहना पड़ेगा जब तक वो मर ना जाए डिप्रेशन में शॉर्ट टर्म We could slow the progression, we can't reduce it. तो आज मुझे जो है वो उतना ही रहेगा लेकिन जिस तरह प्रोग्रेस हो रहा है दैट आई कैन स्लो डाउन थ्रू मेडिकेशन एंड अदर थिंग्स सो बिट अबाउट डिमेंशिया इज बी अ टर्म दैट डॉक्टर विल यूज विद ही सेइंग कि आपको सोच नहीं पा रहे हो आप जैसे कुछ कॉम्प्लेक्स चीज आ जाए कि अपने ग्रैंडसन की बर्थडे पार्टी प्लान करनी हो किस किस को बुलाना है या अपने लिस्ट बनाए
लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किस किन लोगों को लिया, किन लोगों को नहीं लिया, किसको फोन किया नहीं, बहुत आप कंफ्यूज हो जाते हो, याद नहीं रहता है किसको फोन किया किसको नहीं, और ये सब प्रॉब्लम की वजह से आप जो हमेशा रोज की जो रूटीन चीज़ है वो नहीं कर पाते, जैसे कि ड्राइविंग, आप सोचोगे कि ड्राइविंग में क्या प्रॉब्लम होगा, लेकिन एक तो आप रोड भूल जाओगे, यहाँ से मुझे घर से घर पर कैसे जाना है, तो कौन सी गली क्या कुछ नहीं समझ में आएगा। दूसरी बात है सिग्नल का मतलब क्या होता है, ये भी भूल सकते हो, ग्रीन मतलब रुकना है कि नहीं जाना है क्या मुझे पता नहीं। दूसरी बात है कुकिंग, कुकिंग में आपको क्या लगता है क्या हो सकता है, नमक बहुत ज़्यादा, गैस ऑन रखना, जो सेफ्टी इशू है सबसे बड़ा कि गैस ऑन रहेगा याद नहीं रहा। अभी यूके में जब मैं थी सिर्फ शॉवर का स्टीम आता था फिर भी अलार्म बजने लगता था, अपने यहाँ वो मेजर्स नहीं है, तो अपने यहाँ एक्सीडेंट्स बहुत बड़े हो जाते हैं अगर गैस ऑन रहे, सेंसर्स वो सब अपने यहाँ नहीं है, अभी जो हॉस्पिटल्स में भी हम देखते हैं प्रॉब्लम्स। तो ऐसे कोई अगर पेशेंट रहेगा जिनको सीवियर मेमोरी लॉस या वो किंग कर रहे हैं डैट शायद गैस ऑन छोड़ सकते हैं, उनके लाइफ को रोकना भी है, जो घर में रह रहे हैं वो भी ब्लास्ट में उनको इंजरीज हो सकती है। ठीक है, ट्रैवलिंग, आप सब लोग कहीं से तो आए हुए हैं, बस, टैक्सी, ट्रेन, कुछ तो आपने लिया, तो वो डिसीजन मेकिंग अब मैंने कि हाँ मुझे अभी वीपी स्टेशन से यहाँ आना ही चलने का है, आई थिंक हम यहाँ चल, अगर मुझे चर्चगेट से आना है तो बस नहीं तो टैक्सी लेना पड़ेगा, तो आप डिसीजन करते हैं। अगर आपको सीवियर मेमोरी लॉस हो रहा है, सोशल में प्रॉब्लम है, तो आप ये डिसीजन नहीं ले पाओ, कोई रॉन्ग ट्रेन में बैठ सकते हो, दिल्ली वाली ट्रेन में बैठ सकते हो, ऐसे ही बहुत बार होता है। उन्होंने बहुत सारे पेशेंट्स को देखा है जिनको डिमेंशिया है कि मुंबई में रहते हो दिल्ली में मिले किसी, कोई ट्रेन निकले मुंबई सेंट्रल स्टेशन पर बैठ गए दिल्ली चले गए, उधर से पुलिस का फोन आया, होपफुली फोन करेंगे पुलिस, बहुत बार मिसिंग ही रहती है। सो डिमेंशिया जैसे बहुत लोगों ने बोला कि मुझको कंसर्न है वो, तो यस, एज इज अ रिस्क फॉर डिमेंशिया, डिमेंशिया होने के चांसेस बढ़ते हैं जैसे आपका एज बढ़ता है। तो जैसे आप देखोगे 60 टू 69 के एज में 1 in 50 लोगों को डिमेंशिया होता है, जैसे उनका एज बढ़ता है 70 से 79 तक फिर 1 in 20 हो जाता है, और जैसे 80 टू 89 के ऊपर जाए तो 1 in 5। तो यहाँ अगर मैं 5 लोगों का ग्रुप करूँ और हम अगर 85 के एज तक पहुँचे तो हमें से एटलीस्ट एक बार डिमेंशिया हो जाएगा। सो एज इज अ बिग फैक्टर, एज इज अ बिग फैक्टर, देयर आर केसेस वेयर दे हैव सीन डिमेंशिया बिलो एज ऑफ 60 बट बहुत कम है उसका एज, तो वी यूजुअली इसको लेट ऑनसेट बोलते हैं जो 60 के आगे होता है। इसका मतलब ये भी है कि सभी को डिमेंशिया नहीं होता है, तो अगर यहाँ 5 में से 1 को हो रहा है, 4 को नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब है हमको डिमेंशिया होने के चांसेस की कमी है। तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल व्हाट यू डिफाइन एज डिमेंशिया, अगर किसी को नहीं होगा डिमेंशिया और आपने तो बोला आई थिंक हमको हो सकता है तो बहुत पैनिक हो जाए। So the best situation is you either go to psychiatrist, doctor, या फिर neurosurgeon, वो आपका assessment करेंगे। अगर आपको थोड़ा भी doubt होने चाहिए उनके पास 500,000 रुपया फीस चला जाएगा, एटलीस्ट आपके मन को शांति मिल जाएगी, क्योंकि स्ट्रेस से भी डिमेंशिया होने के चांसेस बढ़ते हैं। तो आप स्ट्रेस लेके बैठो मुझे डिमेंशिया ना हो जाए और बूम डिमेंशिया हो गया, क्योंकि आपने उसका स्ट्रेस। तो अगर आपको डाउट है तो आप डॉक्टर से मिलके डायग्नोसिस करवा सकते हैं, जितना जल्दी ट्रीटमेंट शुरू करें उतना अच्छा। और जैसे मैंने बोला इट डज नॉट हैव टू बी डिमेंशिया, इट कुड बी डेलिरियम, डिप्रेशन, तो आपको राइटली डायग्नोसिस करते रहना। तो जो डायग्नोसिस मैंने बोला अभी भी बहुत मुश्किल है, अगर किसी को डिमेंशिया अल्जाइमर्स हो गया तो पता से पता नहीं चलता है, स्पेशली अर्ली स्टेजेस में, क्योंकि वो बहुत कम भूलते हैं पहले वाले स्टेजेस। जैसे वो बढ़ता है तभी ऑब्वियसली हो जाता है कि अरे आज मेरे मम्मी ने टोटली भूल गई कि अंकल आए थे घर पर, उनका नाम क्या है, उनके कुछ के भाई का जो बहुत सालों बाद मिले, तो फिर ऐसी चीज़ से आपको पक्का पता चलता है कुछ तो समथिंग इज रॉन्ग। बट ये स्टेज एक्चुअली मिडिल स्टेज हो जाता है, अगर आपने फर्स्ट स्टेज में ही पता किया होता कि डिमेंशिया था तो आप और अच्छी ट्रीटमेंट दे सकते, इस
इसलिए अभी भी ये कॉम्प्लिकेटेड है डायग्नोसिस करना, यूजुअली सेकेंड स्टेज में पता चलता है कि डिमेंशिया है. अभी वो लोग देर आर फ्यू मेथड्स टू विच दे डायग्नोस डिमेंशिया. वन इज अ टेस्ट, मिनी मेंटल स्केल. इसमें क्या होता है, सिंपल क्वेश्चन होते हैं. अभी के प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है, आज डेट कौन सा है, आपका बर्थडे क्या है, और बिलीव कीजिए ये सब रॉन्ग होते हैं आंसर. और वो 30 में से स्कोर दिया जाता है, 24 के नीचे अगर स्कोर आ जाए तो डिमेंशिया होने के चांसेस ज़्यादा हो जाए. सो दिस इज वेरी सिंपल टेस्ट, नथिंग, नो ब्लड कमिंग आउट, नो एम आर आई, इट्स जस्ट अ लाइक अ टेस्ट, पेपर टेस्ट. दूसरा है एक्चुअली फिजिकल एग्जामिनेशन. उसमें डॉक्टर यूजुअली बोन को चेक करते हैं, एम आर आई लेते हैं, पेट स्कैन, सी टी स्कैन, ये सब चीज़ें करके वो ब्रेन का पिक्चर लेते हैं. एक्चुअली डिमेंशिया में क्या होता है, अगर आप किसी नॉर्मल पर्सन का ब्रेन लो जिनको डिमेंशिया नहीं है, और एक पर्सन का ब्रेन लो जिनको अल्जाइमर से डिमेंशिया है, तो जिनको अल्जाइमर से डिमेंशिया होता है उनकी ब्रेन की साइज कम हो जाती है, श्रिंक हो जाता है उनका ब्रेन, जिसकी वजह से डॉक्टर को पता चलता है कि इनको अल्जाइमर. Sometimes there are atrophy of brain, that is the symptom. Yeah. So there are many factors that they consider. So abhi pehle jo sirf MRI aur MMS karte the, now they do lot of different things. And hopefully through blood test also now they can check. Kyunki kuch vitamin ki deficiency bhi memory loss hota hai. Wo blood test se shayad pata chale. Depression. Dementia ka बेसिकली वही है कि प्रोग्रेस होता जाता है और क्यूरेबल नहीं है. तो जैसे ट्रीटमेंट के बारे में हम बोल रहे थे, उसका स्लाइड भी होगा, बट मैं आपको बोल देती हूँ. सो ट्रीटमेंट में मेडिसिन दिया जाता है जिसको एंटी साइकोटिक ड्रग बोलते हैं. तो वो ब्रेन में केमिकल आर्टिफिशियली इंड्यूस करते हैं जिससे ब्रेन फंक्शन करता है. तो समटाइम्स तो यूजली एक या दो गोली रोज लेनी पड़ती है, जस्ट लाइक डायबिटीज. जैसे डायबिटीज क्यूरेबल नहीं है, आपको अंत तक उसका गोली लेना है, वैसे डिमेंशिया का लेना पड़ेगा. उससे मेमोरी लॉस रिवर्स नहीं होता, जो हुआ है उतना ही रहेगा या थोड़ा स्लो बढ़ेगा, लेकिन रिवर्स नहीं होगा. डिमेंशिया पे अनफॉर्चुनेटली अभी भी क्योर नहीं. सब लोग बहुत कर रहे हैं प्रयत्न, बट नहीं हो रहा है. मेरे पास ब्रेन अवेलेबल नहीं होते रिसर्च करने के. सो ये मेरे डिमेंशिया का, अगर आपको कोई पता होगा जिसका डिमेंशिया है, आपको किसी को लग रहा होगा कि इनका मुझे बिहेवियर ठीक नहीं लग रहा है, तो आप ज़रूर उनको डॉक्टर के पास लेके जाइए. तो मुझसे आपके बात कीजिए, मैं आपको डॉक्टर्स के रेफरेंसेस दे सकती हूँ. MMSC में खुद भी कर सकती हूँ. तो ऑन अ सिंपलर लेवल यू कैन टेक सम मेजर्स. मूविंग ऑन टू डिप्रेशन. डिमेंशिया था लॉन्ग टर्म मेमोरी लॉस, डिप्रेशन है शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस. इसको रिवर्स कर सकते हैं, ये सिर्फ थोड़े टाइम के लिए होता है. इसके सिम्टम्स क्या है, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते. जो भी हम, अगर मैं आपसे बात कर रही हूँ और आप बिल्कुल ध्यान ही नहीं दे रहे हो, कुछ पता नहीं चल रहा क्या हो रहा है, यू आर फॉरगेटिंग वेरी फास्ट, किसी में इंटरेस्ट नहीं है, मोटिवेशन नहीं है. मतलब आपको चलो कल गार्डन में जाते, नहीं मुझे कहीं नहीं जाना, ऐसे घर पर बैठना, ऐसी बातें होती है डिप्रेशन. नींद तो बहुत कम हो जाती है, मोस्टली वो रात को जगे हुए रहते हैं. कभी कभी नींद की गोली लेके ही नींद आती है, वो भी शायद 3-4 घंटा. खाने का कुछ मन नहीं करता. इमोशनली रिस्पॉन्स नहीं लेते हैं. कुछ अच्छी खुशी की खबर हो रही है फिर उनको लगता है हाँ ठीक है, क्या मुझे कुछ नहीं करता. तो ये एक्चुअली चीज़ें आप मोस्टली डिमेंशिया में ही देखोगे, ये सिम्टम्स. बट डिप्रेशन में ये सिर्फ शायद 1 महीने के लिए होगा या 2 महीने के लिए होगा, क्योंकि उनको पहले से, मैंने आपको बोला, पैसों की कुछ प्रॉब्लम होगी तो फिर टेंशन आता है, उससे डिप्रेशन आ जाता है. मेरी हेल्थ ठीक नहीं है, मैं हमेशा बीमार रहती हूँ, बीमार रहता हूँ, मुझे ठीक नहीं लगता है, तो फिर ये आप सिम्टम्स देख सकते हैं. तो डिप्रेशन में भी ट्रीटमेंट ईजी है, एंटी डिप्रेशन देते हैं डॉक्टर्स, काउंसिलिंग करते हैं, और ये रिवर्स हो सकता है. तो किसी भी तरह का आप ये टाइप के सिम्टम्स देखो, डिमेंशिया के सिम्टम्स देखो, तो डॉक्टर के पास आना बहुत जरूरी है, ताकि आप ट्रीटमेंट ले सकते. डेली डेली जैसे मैंने बोला था कि ये सिर्फ बहुत शॉर्ट टर्म के लिए होता है, स्पेशली जब चेंज ऑफ प्लेस होता है. अगर किसी वृद्ध आदमी को हॉस्पिटल में एडमिट किया, जैसे 80-85 ईयर्स उनका एज है, हॉस्पिटल में एडमिट किया,
सुबह उठे बैग पैक किया मैं जा रहा हूँ घर, नर्स बोलती कि आप क्यों जा रहे हो, हाँ ये मेरा घर नहीं मैं जा रही, नहीं लेकिन आपको एडमिट होना है आपको सलाइन लगाना है, नहीं मैं ठीक हूँ और चले जाएंगे, ऐसे हुआ है बहुत बार। तो ये होता है दिल्ली में, घर पे बहुत सब सब कुछ ठीक था लेकिन मेडिसिन की वजह से नई जगह की वजह से उनको मेमोरी लॉस होता। तो ये भी ऑफकोर्स रिवर्सिबल है, जैसे जैसे घर में आ जाएंगे ठीक हो जाएंगे, लेकिन अगर डिप्रेशन डिलीवरी में से आप चीज़ें किसी में देखो सिम्टम्स तो उनको डिमेंशिया होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। So usually this has been seen in hospital. It is called as acute confusion state. So confusion बहुत होता है कि bathroom किधर है क्या है ये। कभी कभी जैसे कि इनको continence का problem हो रहा है, toilet नहीं जा रहे हैं, bed पे कुछ भी कर देते हैं, तो तभी एक problem होता है उनको समझ समय bathroom किधर है। मेरे घर पे तो हमेशा सामने से दिखता था, अभी hospital में दिख नहीं रहा, तो उनको ऐसे confusions होते हैं। तो अगर आप ये भी देखो तो उनको भी कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट होने के चांसेस हैं, तो इट्स वर्थ गोइंग टू अ डॉक्टर एंड चेकिंग कि क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि इनको मे बी फ्यूचर में डिमेंशिया होने के चांसेस ज़्यादा है। उनका ब्रेन जैसे रिस्पॉन्स कर रहा है दैट मीन्स दे आर अ गुड केस दैट दे माइट हैव अ डिमेंशिया। सो बेसिकली हमारा मेन टॉपिक आज का था केयरिंग फॉर अ पर्सन, बट सिंस वी हैव वेरी डिफरेंट कंसर्न्स टुडे आई विल वेरी क्विकली टच अपॉन दीज। किसी को भी मेमोरी लॉस हुआ तो हम क्या बोलते हैं, पगला गया, इसको कुछ समझ में नहीं आता, जहाँ हम सबसे ज़्यादा रॉन्ग होते हैं। ऐसे सिचुएशन में उनको चाहिए होता है सपोर्ट जो उनको आजू बाजू के लोगों से नहीं मिलती। हमें लगता है इसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इसको कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं, बट ऐसी बात नहीं है। शायद आपको बोल नहीं पा रहे कि उनको क्या चाहिए और उनको समझ में आ रहा है। तो हमारा रोल क्या होगा एज अ केयरर फैमिली मेम्बर का, कि उनको जितना आप समझ सको समझने की कोशिश करो, फिर भी आपको डिफिकल्ट लग रहा है एक्सपर्ट्स की हेल्प। जैसे हम लोग एक ऑब्जर्वेशनल मेथोडोलॉजी यूज करते हैं डिमेंशिया के मैपिंग, ये यूके में यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रैडफोर्ड में एक साइकोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने अर्ली 1900 में वो डेवलप किया। तो उसमें यू कैन एक्चुअली मेजर कि उनका हैप्पीनेस लेवल क्या है, क्या सैडनेस लेवल क्या है वो पर्सन। उनको ऑब्जर्वेशन किया जाता है 6 घंटा उनके घर में, उनके केयर होम में, उनके हॉस्पिटल में करके, और एक्चुअली वो मेजर करके हम इतना भी बोल सकते हैं कि क्या रॉन्ग हो रहा है, किधर हमने कुछ रॉन्ग किया, किधर उन्होंने रॉन्ग किया, उनको क्या चाहिए। वो बोल नहीं पा रहे हैं बट मैं आपको बोल सकती हूँ कि उनकी ज़रूरतें क्या है। वी गिव यू व्यू ऑफ अ पर्सन हु हैज डिमेंशिया। सो आपको ये बहुत जानने की कोशिश करनी है, अगर वो नहीं बोल पा रहे तो उनको बताओ क्या खाना चाहिए, बाथरूम जाना है, बाहर जाना है, पूछो, बात करो। सो मेमोरी लॉस में अगर किसी को स्पेशली सीवियर मेमोरी लॉस होता है जैसे डिमेंशिया जैसे है, तो अभी आज हम इधर आए आपको होगा ठीक है, फिर लंच होने के बाद मुझे मार्केट जाना है, सब्जी लेना है, घर जाना है, या फिर मुझे ऑफिस का कुछ काम है, कुछ भी चीज़ें हो सकती है जो आपको करनी है, अपना टू डू लिस्ट रहता है। जिनका मेमोरी लॉस होता है उनको अनफॉर्चुनेटली टू डू लिस्ट नहीं होता है, क्योंकि हम उनको बोलते हैं तो कुछ कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो घर पर बैठो, तो उनके पास करने के लिए कुछ रहता नहीं। उसकी वजह से क्या हो जाता है, बोर हो जाते हैं। बोर हो गए मतलब क्या, कुछ भी करने का मन नहीं करता, कुछ भी करने का मन नहीं करता, ऊपर से हम आके बोले जा इधर जा उधर जा ये कर वो कर, तो गुस्सा, हम बोलते हैं मूड चेंजेस हो गए, ऊपर से मेमोरी लॉस है तो उनको समझना नहीं क्या हो रहा है आजकल। सो इट्स अ रियली बैड स्टेट टू बी इन, और हम उनका लाइफ और कठिन करते हैं। तो उनके लिए होता है लाइफ इम्प्रूवमेंट, अगर मैं अभी ये चेयर पर बैठ के ये प्रेजेंटेशन एंजॉय कर रहे हो तो मुझे कर ले, मुझे ये मत बोलो जाके सो सो नहीं, जो मुझे करना है कर ले, क्योंकि मुझे ये 1 मिनट के बाद पता नहीं है नेक्स्ट क्या करना है, तो जितना मैं कर पा रहा हूँ मुझे कर देना है। बहुत बार हम बोलते हैं भाई गुस्सा हो गया सडनली को मेमोरी लॉस है, बात नहीं करते किसी से, किसी में इंटरेस्ट नहीं, वो क्यों होता है, पहले तो हमको पता चल जाता है, सब लोग मुझे ऐसे देख रहे थे मैं कुछ कर नहीं पा,
अभी मैं एक फैमिली के साथ काम कर रही हूँ जो डॉक्टर है 95 इयर्स के चर्च गेट में रहते हैं. वो 70-70 इयर्स तक शी वाज प्रैक्टिसिंग इन यूएसए. अभी शी इज बैक विथ हर फैमिली और उनको अर्ली अल्जाइमर्स के साइंस थे. नाउ शी फील शी इज गुड फॉर नथिंग. शी हैज एक्चुअली ट्रीटेड लॉट ऑफ वॉर सोल्जर्स. अमेरिका में उसका बहुत अच्छा ट्रीटमेंट उसने किया था. उधर के पीपल यूज टू रिस्पेक्ट हर. शी वाज अ वेरी गुड डॉक्टर. लेकिन अभी जैसे अल्जाइमर्स आ गया उनको उनका फैमिली का भी मैंने आगे आपको कुछ समझता नहीं. अभी हम साइन वो सब आप मत किया करो. पेपर और हम ही देख लिया. आप बाहर में जाया करो कहीं भूल जाओगी तो घर पर बैठ. अमेरिका में मस्त अकेले रहते थे सब कुछ मैनेज करते थे ट्रीटमेंट करते थे रिस्पेक्ट मिलता तो वो सब चला था. तो उनको फीलिंग आता है फीलिंग ऑफ इनएडिक्वेटनेस. मैं कुछ कर नहीं पाती. मुझे एक्साइज भी करनी. मैं हमेशा अपसेट रहती हूँ. मुझे डर लगता है मैं कुछ रॉन्ग करूँ कुछ गिरा दूँ तो मुझे पॉइंट क्या होते माइंड टू द रॉन्ग. तो उसमें उनका कुछ मिस्टेक नहीं है अगर उनको अल्जाइमर्स हुआ है. तो हमको उनकी तरह से एडजस्ट करना है ना कि उनको बोलना है हमारे यहाँ लाइफ में एडजस्ट. ठीक है. हमको सोचना है उनको क्या प्रॉब्लम्स हो रही है और वैसे उनको हेल्प करना. देयर आर सम बिट्स मतलब हम जो बोलते हैं कि अच्छे काम फिर कैसे कर सकते. एक तो है अगर उन्हें कुछ भी छोटी चीज़ की जैसे वो सिर्फ झाड़ को जाके पानी डाला आपने बोला कि जाके जाके पानी डाला उन्होंने डाला तो रिकग्नाइज कीजिए अरे वाह अच्छा आपने आज पानी डाला आपको वो झाड़ अच्छे से आएगा वेरी गुड वेरी गुड. उन्होंने कुछ नहीं किया आपने सिर्फ उनको बोला पानी डालना है चलो उधर जाके पानी डाल. बहुत छोटी चीज़ की. जो डॉक्टर है जो पहले सर्जरी करते थे उनके लिए बहुत छोटी पर अगर उन्होंने ये किया तो आपको रिकग्नाइज करना सेलिब्रेट करना कि वाह वाह वेरी गुड आपने ये किया. तो उनको एनकरेजमेंट मिलता है कि मैं कुछ तो वैल्यू हूँ ये लोगों के लिए कुछ कर दे. उनके साथ प्ले मतलब हंसी मजाक की जैसे क्यों है कि उनको मेमोरी लॉस हो गया तो अभी उनको कुछ बताने की जरूरत है. आज आपने कैसे डे स्पेंड किया उनके साथ बातें कीजिए. शायद 20-30% शी विल अंडरस्टैंड ही विल अंडरस्टैंड बट कुछ तो हमको लगेगा कि हाँ मैंने से आके बात किया. लोनलीनेस इज अ बिगर प्रॉब्लम इन डिप्रेशन डिमेंशन कि वो लोनली हो जाते. अगर वो आपको कुछ बोलने को ट्राई कर रहे हैं कि मुझे मेरा पैर दुखता है मेरा सर दुखता है तो सुनिए. बहुत बार डिमेंशिया में ऐसे होता है कि उनको फिजिकली पेन होता है लेकिन हमको लगता है ये हमेशा कंप्लेन ही करते रहते हैं रिपीटेडली वीकनेस एक ही चीज़ बार बार बोलना तो इनको भी दुख रहा है वो शायद दुख नहीं रहा. बट ऐसे नहीं है उनको फिजिकली सेम प्रॉब्लम्स होते हैं जैसे हमें होते हैं. तो वो जो भी बोले वो वैलिडेट करते हैं. वैसे भी दूसरा है कोलैबोरेट उनके साथ काम करो चलो झाड़ को पानी डालते हैं साथ में जाते हैं. आप ज़्यादा उनसे आर्ग्यूमेंट ना करें क्योंकि उनके पास अभी लॉजिक ज़्यादा बचा नहीं है तो उनका आर्ग्यूमेंट कुछ एंड नहीं रहे. तो अगर आपका कुछ आर्ग्यूमेंट हो रहा है तो छोड़ दीजिए उधर के उधर नहीं उनको डिस्ट्रैक्ट कीजिए उनके पास. जो अभी सबको जानना था मेनली कि ट्रीटमेंट जो है मेमोरी लॉस नेचुरल एजिंग अवेयरनेस उनके लिए स्पेशली हेल्पफुल है. ये हम खुद अपने लाइफ में कर सकते हैं जिससे वी कैन इंश्योर दैट हम वो एक में पाँच में से एक में जिनको डिमेंशिया होने ये अफकोर्स मतलब दिस डजंट मीन कि आप करोगे तो आपको पक्का मेमोरी लॉस नहीं होगा बट दिस विल इंक्रीज योर चांसेस ऑफ नॉट गेटिंग. तो जैसे हम फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं वॉक के लिए जाते हैं एक्सरसाइज करते हैं वैसे हमको दिमाग को भी एक्सरसाइज करना होगा. मेनी ऑफ यू हियर माइट बी रिटायर्ड जिसका मतलब है जैसे पहले ऑफिस में जाते थे बहुत काम करते थे अभी सडनली रिटायर हो गए. पहले लगता था वहाँ रिटायरमेंट है अच्छा है घर पर आराम लेकिन बाद में समझने लगता है कि एक्टिविटीज बहुत कम है मेरा दिमाग उतना शार्पली काम नहीं कर रहा. क्यों? क्योंकि उसको आदत नहीं रही उतना काम करने हमने वो आदत उसको नहीं डाली अपने रिटायरमेंट के वास्ते. तो पहले का सबसे बड़ी बात है सोशलाइज. जो आप सब लोग इधर आए सोशलाइजेशन क्या होता है साथ में बैठो कुछ सेम काम करो कमेंट जो बोलते हैं एनजीओ ज्वाइन करो बुढ़ापे में बोलते हैं जाओ एनजीओ ज्वाइन करो. क्यों बोलते हैं? क्योंकि यू गेट टू मीट न्यू पीपल उनसे आप बात करो और साइंटिफिकली ये प्रूव हुआ है आप जब कभी किसी से बात करते हो
to aapka brain functions well. It is an exercise for your brain. To socialize hona bahut zaruri hai. Functions mein jao, shaadiyon mein jao, events mein jao, neighbor mein senior citizens ka group banao. Ye sir. Dusri to hai of course health moving, physical activities exercise. Kyun? Kyunki pehle to baat hai jaise maine bola tha ki diabetes, heart disease, agar ye kisi ko ho unka dementia hone ka chances badh jata. There is a type of dementia called vascular dementia. So, ये diabetes या जिनको high cholesterol का problem है, उनको तो अगर आप physically fit रहोगे, तो आपका body fit रहेगा, आपका blood circulation अच्छा रहेगा, जिससे your brain will function well. Train your brain. हम बहुत बार बोलते हैं, मुझे याद नहीं रहता, उसका नाम क्या है, इसका नाम क्या है, तो ट्रिक यूज करो. जैसे हम इंद्रधनुष के कलर्स के लिए विप्योर जो एक हमने छोटा सा निमोनिक्स बनाया है. अगर आपको किसी का नाम जानना हो, अगर उनका नाम किसी आप किसी को मिला उनका नाम आकाश था, तो मे बी रिलेटेड टू स्काई. स्काई मतलब आकाश. वो आकाश मुझे हेल्थ लाइब्रेरी में मिला था, तो किसी बुक और आकाश ऐसे कुछ आप रिलेशंस एस्टैब्लिश करके इम्पोर्टेंट चीज़ें याद रख सकते हो. लर्न समथिंग लैंग्वेज, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, ये भी ब्रेन के लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है. पहली तो बात क्या होगी, अगर आप लैंग्वेज म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीखने चाहोगे तो वहाँ लोग रहें, तो यू सोशलाइज. दूसरी बात है, ब्रेन को बहुत अच्छा एक्सरसाइज मिलता है जब आप नई चीज़ ट्राई करते हो. उस पर हम स्ट्रेस डालते हैं, स्ट्रेन डालते हैं, उसको एक्टिव करते हैं. तो ये स्पेसिफिक अगर आप लेक्चर के लिए आए, वो भी अच्छी बात है, क्योंकि आप यू आर लर्निंग समथिंग. सो इट इज हेल्पिंग योर ब्रेन. पे अटेंशन. अगर आप अटेंशन ही नहीं पे करोगे तो आपको याद कैसे रहेगा. बहुत बार वो बोलते हैं, वाइफ जो बोलती है वो याद नहीं रहता. मे बी यू आर नॉट पेइंग अटेंशन. पॉसिबल है. हाँ, ये हमेशा मुझे यही बोलती रहती है, तो मैं क्या तो वैसे. हाँ, यू हैव टू ऑफ कोर्स डिसाइड व्हाट टू पे अटेंशन टू वर्ड्स क्योंकि दैट प्रोसेस इज स्ट्रेस एंड स्ट्रेस इज नॉट गुड अगेन. बट जो आपको याद रखना है उसके लिए यू हैव टू पे अटेंशन. आप ऐसे नहीं बोल सकते कि मैंने इतना अटेंशन नहीं दिया और मुझे अभी याद नहीं है और मुझे मेमोरी लॉस हो गई. उसमें अपना भी मिस्टेक है, हमने अटेंशन नहीं. सो ये रिपीट हो गया मैंने जो मैंने निमोनिक्स था. एंड सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, डोंट बाय इनटू एजेस स्टीरियोटाइप अबाउट मेमोरी. आप बूढ़े हो गए हो, आपको याद रहने ही वाला है. स्टीरियोटाइप है. एजिज़म मतलब क्या? एज के अकॉर्डिंग डिफ्रेंशिएशन करना. रेसिस मतलब क्या? अमेरिकन है, इंडियन है. एजिस मतलब क्या? ये बच्चा है, वो बूढ़ा है, ये यंग है, उसको एजिज़म बोलते. तो उसमें तो बिल्कुल भी आप कोई किसी को आपको कोई बोले तो उनको यू आंसर है, दैट इज़ नॉट राइट. माई मेमोरी माइंड में बेटर देन अ 30 ईयर ओल्ड बिकॉज यू आर यूजिंग दीज ट्रिक्स. और अगर किसी को मेमोरी लॉस हुआ होगा तो जैसे मैंने बोला, बहुत बार उसको लोनलीनेस फेस करना पड़ता है, क्योंकि सबको हम बहुत प्रोटेक्टिव हो जाते हैं उनके बारे में कि अरे इनको याद नहीं है, शायद घर से बाहर निकले के भूल जाएंगे. सो वी टेंड टू कीप देम एट होम, विच इज प्रॉबली राइट थिंग टू सम एक्सटेंट बिकॉज सेफ्टी इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग. बट ठीक है, सेफ्टी हो गया, बट उसके बाद क्या? दिन भर, महीनों महीने, सालों सालों घर पर तो नहीं बैठ सकते. उसके लिए हम रेकमेंड करते हैं उनको एक्टिविटीज और थेरेपीज से, जो इनफैक्ट हमारी ऑर्गेनाइजेशन बहुत काम करती है. एक्टिविटीज और थेरेपीज, ये क्या हो सकता है? एक तो है म्यूजिक. म्यूजिक इनफैक्ट थेरेपी अभी आजकल बोला जाता है. क्यों? मैं एक्चुअली अपने केस होते जब मैं यूके के केयर होम में काम कर रही, उधर एक लेडी थी, शी वाज अराउंड 88-90 इयर्स ओल्ड. वो अफ्रीकन ओरिजिन थी एंड वो मतलब बिल्कुल बात ही नहीं करती, कुछ भी नहीं रिस्पॉन्ड भी नहीं करती थी. सिर्फ खाना दिया उनको फीड करने का, बस व्हील चेयर पर बैठ रही थी कुछ कुछ. एक दिन हमने उनका सब हिस्ट्री फाइंड आउट किया उनके डॉटर से, और हमको पता चला शी यूज़ टू लाइक म्यूजिक. सो वी गॉट हर फेवरेट म्यूजिक एंड स्टार्टेड प्लेइंग. प्ले कर रहे थे एंड सडनली समवन स्टार्टेड सिंगिंग अलोंग दैट सॉन्ग एंड वी सॉ दैट लेडी वाज एक्चुअली सिंगिंग दैट सॉन्ग. हमको इतना अच्छा लगा बिकॉज वी हैड नॉट सीन हर टॉकिंग एट ऑल, और वो गाना गा रही थी, वो भी स्मूथ ताल में. सो दैट अनलॉक्ड हर ब्रेन, समथिंग फैमिलियर शी नो.
पहले क्या होता था, हमारे केयर होम ने हमने बहुत प्रैक्टिसेस चेंज की थी, उसमें रेडियो लगा के रख देते थे, तो अपने अगर रेडियो लगा तो अपनी का बॉलीवुड म्यूजिक लेटेस्ट, लॉट ऑफ अस वुड नॉट रिलेट टू दैट। वही अगर मैं किशोर कुमार लगाऊँ, मोहम्मद रफी का गाना लगाऊँ, तो शायद हम में से ज़्यादा उसको रिलेट करें। तो जब भी उनकी पसंद की चीज़ आएगी सामने, दे विल लाइक, तो हमको बहुत ज़रूरी है उनको क्या पसंद है नहीं पसंद है वो जानना। तो एक होता है म्यूजिक थेरेपी, दूसरा होता है गार्डनिंग। गार्डनिंग के बेनिफिट क्या है, तो फिजिकल एक्सरसाइज मिलता है, यू कैन गो आउट एंड डू इट, यू फील अच्छा है, नाइस ब्रीज इज कमिंग, यू फील फ्रेश। दूसरी घर में भी करो तो घर में भी लाइटलीनेस आ जाती है, और एक काम रहता है, यू कैन एक्चुअली सी द प्लांट ग्रोइंग, यू फील गुड। तो जिनको स्पेशली सीवियर मेमोरी लॉस है, वो गार्डनिंग उनको अगर आप हेल्प करो करने को, उनको बहुत अच्छा लगेगा। हाँ, मैंने जो प्लांट में रोज वाटर करती हूँ, इट्स ग्रोइंग अप, आई एम डूइंग समथिंग चीज। तीसरा है ऑक्यूपेशन। ऑक्यूपेशन जैसे मैंने वही बोला, अगर हम रिटायर हो जाते हैं तो अपना ऑफिस का काम बंद हो जाए, हमको पहले वही लगता है कि अरे अच्छा है रिटायर हो रहे हैं, सब काम खत्म, अभी रोज सुबह नहीं उठना पड़ेगा। बट कितने यहाँ लोगों को, अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको मैं आज एक दिन ऑफिस जाने दूँगी, आपको दो घंटे काम करने हैं, कितने लोगों को अच्छा लगेगा वो करने? अभी तो इतना बुरा नहीं लगेगा ना जितना पहले लगता। हाँ ठीक है, दो घंटा में करूँगा। आपको बोला कि आपने इतने साल जो काम किया वो एक्सपीरियंस शेयर करवा के यंग बच्चों के साथ जो ऑफिस, आप बहुत खुशी खुशी जाओ कि हाँ बोले। तो शोले के बारे में सबको बात करने को अच्छा लगेगा। वही मैं अगर बोलूँ आज का कोई नया मूवी है, तो उन्हें हाँ ये कौन, हमको कुछ पता नहीं, तो जो बात पता होती है पुरानी होती है उनको ज़्यादा अच्छी लगती। दिस वुड बी ऑल्सो अबाउट ओल्ड हाउस, ओल्ड स्कूल, ओल्ड टीचर्स, ओल्ड फ्रेंड्स, और ये पर्सनल पर्सनल बातें, तो ये भी थेरेपी कहलाती। तो मीनिंगफुल रेमिनिसेंस मतलब क्या रहेगा, अगर आप कोई ओल्ड पिक्चर देखते हो आपको अच्छा लगता है। रेमिनिसेंस बाउंड एक कॉन्सेप्ट था जो एक रिसर्चर ने बोला था कि हमारे एज के 15 साल से 30 साल तक जो भी हमारी मेमोरीज रहती है वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो उससे अपना कॉलेज आता है, अपना शादी आता है, अपने बच्चे, वो सब चीज़। तो उनके बारे में अगर बात आप करोगे जिनको डिमेंशिया भी हुआ है, उनके लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। उनके 15 साल से 30 साल तक जो भी इवेंट्स हैं उसके बारे में उनसे बात कीजिए और देखिए, दे विल लव इट। साउंड मतलब फेमिनिन म्यूजिक हो सकता है। टच, बहुत हम जब किसी को टच करते हैं तो हमारा ब्रेन रिलीज करता है ऑक्सीटोसिन नाम का एक केमिकल, जिससे यू फील गुड। सो जो जब हम मसाज करते हैं आपको अच्छा लगता है, या फिर किसी को हग करते हैं अच्छा लगता है। टच थेरेपी इज ऑल्सो वेरी इम्पॉर्टेंट। स्मेल, किसी को किसी फ्लावर का स्मेल अच्छा लगता है, कि अपने मम्मी का कोई स्पेशल रेसिपी होगा उसका स्मेल यू ऑलवेज रिमेम्बर, ये सब चीज़। टेस्ट, वही खाने का टेस्ट, या फिर खट्टा मीठा, इमली खाते थे चाट पे चटकी इमली खा वाले वो याद आया, ऐसी चीज़। तो ये सब चीज़ें सिर्फ जिनको मेमोरी लॉस है उनके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, हमारे लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो आप ये सब एक्सप्लोर करो, ऐसे नहीं है कि अपना पास्ट हो गया वो हो गया। समटाइम्स कनेक्ट विद इट, यू फील गुड, अच्छी मेमोरीज है वो आपको अच्छी लगेगी, बाकी चीज़ें उससे। यहाँ केयरर्स ज़्यादा नहीं है, सिर्फ एक दो ही है, तो मैं बहुत क्विकली इसके बारे में बोलूँगी। लेकिन आप ये आपके एक्चुअली फैमिली में किसी को भी एप्लीकेबल है, अगर आप किसी का केयर ले रहे हो, आपका ग्रैंडसन का, ग्रैंडडॉटर का, आपके पेरेंट्स का, आपके आंटी अंकल का, किसी का भी अगर आप केयर ले रहे हो तो ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो केयरर अगर कोई रहता है तो पहली बात तो होती है कि आप क्यों हेल्प कर रहे हैं, दूसरा कोई क्यों नहीं हेल्प करता है। अगर दो बेटे हैं उसमें से एक ही बेटा क्यों कह रहा है, क्योंकि उनको लगता है मैं हेल्प कर सकता हूँ, वो डिसाइड किया हाँ मैं मेरी मम्मी को हेल्प कर सकता हूँ, मैं उसकी केयर लूँगा। दूसरी है अपने जैसे सोसाइटी में स्ट्रॉन्ग फैमिली बॉन्ड है कि अगर मैं नहीं करूँगा तो फिर क्या, फिर मेरे मम्मी का तो हालत खराब हो जाएगा, मेरे डैडी का हालत खराब हो जाएगा, मेरे ग्रैंडसन को कौन देखेगा। तो एक वो गिल्ट रहता है कि अगर मैं हेल्प नहीं करूँगा तो उनका लाइफ खराब हो जाएगा, उन्होंने कभी तो मुझे हेल्प किया। ये सब होने के बाद क्या होता है, जितना ज़्यादा करते जाते हो उतना ज़्यादा आपकी ज़रूरत बढ़ जाती है। तो ऐसे नहीं है अगर आपने आज एक चीज़ की तो हो गया, फिर दूसरी चीज़ भी करनी पड़ेगी।
तीसरी भी करनी पड़ती है. अगर बैंक का कुछ आपने स्टार्ट किया था कि आपके आंटी का कुछ चेंज करवाना है, आपने किया था, अभी आया उनके पैसे का प्रॉब्लम आया है, आपको पे करना, आपको ही पे करना. तीसरा आया अभी प्रॉपर्टी का प्रॉब्लम आया, तो अच्छा तो वो बढ़ता ही जाता है. वंस एवरीवन नोज योर गोइंग टू हेल्प, आप पे ही वो काम आते जाते. और दूसरी है, आपको लगता है हाँ टफ रहेगा लेकिन अच्छा है ना, मैं खुद के अपने लव मन के लिए काम कर रहा हूँ तो क्यों ना करूँ मैं केयर. इसलिए आप केयर करते जाओ. ये रियलिटी, ये बहुत लोगों को समझना नहीं है जो बाहर से देखते हैं. तो सिर्फ क्वेश्चन है एक दो, आपको खुद को पूछना है अगर आप किसी का भी केयर ले रहे हो, आपके घर में बच्चों का, बड़ों का, किसी का भी, कि आपको जो सपोर्ट चाहिए एक्सपर्ट से या बाहर डॉक्टर से या फिर आपके फैमिली से, जो आपको चाहिए वो आपको मिल रहा है क्या, जिससे आप अच्छे केयरर बन सकें, अच्छे तरह से केयर ले सकें. और दूसरा है कि अगर किसी को से डिमेंशिया है, उनको मैं जितना चाहिए उतना टाइम दे रहा हूँ क्या, कि ऐसे हो रहा है, मुझे लग रहा है मुझे एक घंटा देना है लेकिन मुझे नहीं हो रहा है और मुझे बुरा लग रहा है. ये दो क्वेश्चन आप पूछिए. It does not have to be necessary dementia, कुछ भी हो सकता है, कोई कैंसर पेशेंट हो, कुछ भी. अगर आप दोनों क्वेश्चन का आपका आंसर हाँ आया तो गुड, यू आर डूइंग गुड, कीप इट अप, आपको सब फैमिली मेम्बर्स का हेल्प है, वेरी गुड, कंटिन्यू विद दैट. लेकिन नो है किसी भी एक का आंसर, तो आपको देखना है कि मैं सपोर्ट कहाँ से लाऊं. एक बात हो सकती है आपके लेक्चर में आपको थोड़ा सपोर्ट मिला, थोड़ा आइडिया आया. दूसरी बात है फैमिली मेम्बर से बात कर सकते हो, प्रोफेशनल से बात कर सकते हो. तो ये आपको करना बहुत जरूरी है. अगर आप ये नहीं करोगे तो आपका तबीयत खराब हो जाएगा, और आपका तबीयत खराब हो जाएगा मतलब आपको कोई तो केयर देना पड़ेगा, तो आपका रोल रिवर्स हो जाएगा. तो आपको पहले तो चॉइस करना है कि आप कितना टाइम ले सकते हो और क्या टाइप की हेल्प करो. तो आप ऐसे सोच सकते हो सिर्फ मैं सुबह का एक घंटा दे सकता हूँ और मैं उनके खाने का सब कुछ देख लूँगा जिनका केयर ले रहा है. कोई बोलेगा मैं पूरा दिन दूंगा लेकिन उनका जो बैंक का काम है वो मैं नहीं करूँ. तो आप ये डिसाइड कर सकते हो और डेलीगेट कर सकते हो. फैमिली मेम्बर से हेल्प ले सकते हैं. दूसरा होता है सपोर्ट ग्रुप, जिनको सिमिलर प्रॉब्लम्स है उनके साथ बैठ के बात करो. हमारा डिमेंशिया का सपोर्ट ग्रुप है, तो जिनकी फैमिलीज है जिनको डिमेंशिया हुआ है उनके फैमिली मेम्बर्स हमारे साथ आके बैठ कर बातें कर रहे हैं साथ. और खुद के लिए टाइम निकालना बहुत ही जरूरी है. सो बेसिकली टू बी इफेक्टिव केयर द फर्स्ट पर्सन यू नीड टू लुक आफ्टर योरसेल्फ इज, जिनका केयर करना है उनको नहीं देखना है, पहले खुद को देखना है, नहीं तो आपको देखने के लिए और एक केयर लगेगा. तो वो सिचुएशन में ना जाए, अपना स्ट्रेस कम रखे, वॉक के लिए जाए 15 मिनट एवरी डे, टू गो फॉर अ वॉक फॉर 15 मिनट्स टू रिड्यूस चांसेस ऑफ गेटिंग अल्जाइमर्स. 15 मिनट सिर्फ आपको वॉक लेना. दूसरा है मेंटल स्टिमुलेशन, पजल सॉल्व करो, सुनो कुछ सॉल्व करो, बैंक स्टेटमेंट खुद के देखो, अकाउंट्स देखो, कोई सीनियर सिटीजन ग्रुप है उनका अकाउंट्स मैनेज करो. ये सब चीज़ें आपके ब्रेन को एक्सरसाइज करता. तो आज का तो लेक्चर हो गया है, अभी आपके जो डाउट्स हैं दैट आई वुड लाइक टू आंसर एट ऑल इफ यू हैव. यस.